हेलो गाइस, आप लोग कैसे हैं? सोच रहे हैं अच्छे होंगे। अभी देखिए हमारे इतना बारिश हुआ है, इतना बारिश हुआ है, दिखाते हैं कि पूरा पानी से देखिए कितना भरा हुआ है। चलिए, लगातार 5 दिन से बारिश हो रही है। 5 दिन से बारिश पानी और रुकने की नाम ही नहीं ले रही है। पूरा मौसम अभी भी बारिश हो रहा है दोस्तों, पूरा बारिश से भरा हुआ है उधर। देखिए कैसे बारिश हो रही है, हर जगह बारिश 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 बारिश। मतलब बारिश आने से ना आदमी तंग हो गया। न कहीं किसी को निकलना बन रहा है, न कहीं कोई जा रहा है, न आ रहा है। जो बारिश हो रही है हो रही है हो रही है, अभी बारिश हो रही है दोस्तों। देखिए हवा धूप का पूरा बारिश, देखिए खेत भरा हुआ है इधर हम लोग का। देखिए बारिश ही बारिश, पूरा बारिश से खेत भरा है, कहीं भी खाली नहीं है। ये भी पूरा के पूरा इतनी बारिश आ गई है हम लोग का। देखिए ऐसा हो रहा है जैसे कि धान रोपाने के समय अब आ गए, इतनी बारिश हो रहा है। रोज़ बारिश ही हो रहा है, बारिश से कम हो ही नहीं रहा है कुछ। बारिश से कोई आदमी कुछ कहीं जा भी नहीं रहा है, ना कुछ कर पा रहा है। बारिश बंद होता तो कुछ काम भी कोई आदमी करता। देखिए कितनी बारिश पूरी भरी हुई, हमारे मौसम भी पूरा खराब है। इतनी बारिश किया, हर जगह बारिश ही बारिश बारिश ही बारिश।